हेलो गाइस, तो ये है हुंडई क्रेटा। इसमें क्या है, इस सस्पेंशन में काफ़ी नॉइज़ आ रही थी, रफ रोड पे काफ़ी आवाज़ आ रही थी। तो जो मेन सस्पेंशन है मैं आपको दिखाता हूँ। ये है इसका सोकर का इसका माउंट होता है, बुश होता है, उसमें काफ़ी गैप था तो हम इसका माउंट चेंज करेंगे। और यहाँ होते हैं आरएम इसके, वो हमने खोल दिए, दिखाता हूँ मैं आपको। ये है इसके सस्पेंशन आरएम, इसके बूस्ट कटे हुए हैं। हम इसको कंप्लीट चेंज ना करके सिर्फ इसके बूस्ट चेंज कर देंगे। और ये है इसकी स्टीयरिंग असेंबली, कंप्लीट नहीं है। ये स्टीयरिंग असेंबली में हम रिप्लेस करेंगे और जो गाड़ी में आवाज़ है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और कस्टमर का काम भी बिल्कुल जेन्युइन हो जाएगा। तो आपको कैसी लगी वीडियोस कमेंट करके ज़रूर बताएं। थैंक यू।